डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम खुशबू दुरानी है और मैं आज वाटर टेस्ट कर रही हूँ। ठीक है, एक सवाल भी आपसे पूछना है हमने। बेटा आप ये बता दें कि माउस किसने बनाया है? डॉगलेस सिंगल बर्ड ने। शाबाश, वेरी गुड। ठीक है बेटा, आप टाइप करना शुरू करें। ये नीचे वाला बटन दबाएं, दूसरा। ये थोड़ा टेस्ट मुश्किल रह जाता है मेरे ख्याल में। इसमें 50 नंबर किसी के नहीं आए अभी तक। यस, स्पीड क्या है? 41 बेटा। स्पीड तो काफ़ी कम है, लेकिन चलें, आपके भी 20 नंबर आ गए हैं। ठीक है जी, थैंक यू।